ऐसा है कि मथुरा हो काशी हो अयोध्या हो ये हम सभी के लिए बहुत ही पवित्र इस प्रकार की जगह है और जिस समय राम जन्मभूमि का निर्माण हुआ तो स्वाभाविक रूप से ये लोगों की अपेक्षा है कि श्री कृष्ण जन्मभूमि का भी विकास हो और मेरा विश्वास है देखिए जिस प्रकार से पूरे कानूनन हमारे राम जी का मंदिर मोदी जी के माध्यम से बना है उसी प्रकार से सौहार्द के साथ और कानून के तहत हमारे श्री कृष्ण जी भी विराजेंगे ये हम सभी की अपेक्षा है और आज हम देख रहे हैं जिस प्रकार से काशी विश्वनाथ में आज हम लोगों को नया कॉरिडोर तो बन गया लेकिन उसके बाद पूजा की भी वहाँ पर अनुमति मिली है तो एक बहुत अच्छा वातावरण देश के अंदर देखने को मिल रहा है और मैं बहुत साफ शब्दों में कहता हूँ कि सौहार्द के साथ और कानून के तहत ये सारी चीज़ें हो रही थी महाराष्ट्र की कैबिनेट भी बहुत जल्द जाएगी आप चिंता आ, आ, मतलब पुलिस आयुक्त गुंडा परेड का संजय राउत ने की ज्या पद्धति वागड़ हल्ला करना परेड का सीबी अच्छी संजय राउत को त्यांच्याबद्दल मला विचारायचं संजय राऊतबद्दल काय विचार नरेंद्र मोदींचा नाही नाही होतो आभारी अशी मुलाखत होईल विशेष चर्चा नाही पंतप्रधानांचा एकोणीस तारखेला दौरा होतो तो दौरा पद्धतीने अजून अजून दौऱ्याची पूर्ण माहिती यायची आहे ती आल्यानंतरच आपल्याला सांग रामशिंग नगरमधून लोकसभा निवडणूक लढण्याची तयारी सुरू केलेली आहे कुठेतरी भाजपमध्ये अंतर्गत वाद आहे का असं आहे की इच्छा असणं हे काही चुकीचं नाहीये पण शेवटी सगळे निर्णय पक्ष घेतो आणि मला विश्वास है कि पक्ष जो निर्णय घेईल तो राम शिंदे मान्य कोणी कोई सगळेच मान्य कर मुझे इतना ही लगता है कि उनकी गलती ये है कि उन्होंने उन्होंने ये कह दिया कि भाई आप राम जी का विरोध मत राम मंदिर का विरोध मत करो इतना कहना उनके लिए गलत हो गया और कांग्रेस ने उनको निकाल दिया क्योंकि कांग्रेस की नीति और नियत ऐसी रही है ये वही पार्टी है जिसने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देते समय रामजी के अस्तित्व पर ही प्रश्न चिन्ह लगाया था तो बीजेपी का विरोध करते करते आप राम विरोधी मत हो जाओ ये जो आचार्य जी ने उनको सलाह दी थी वो शायद उनके दिल पर लगे विमान खराब पा हमें करना चाहते A gente tem